नमस्ते मित्रों, सुधा सरोवर में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आपके ही आग्रह पर, जैसा मैंने पिछली बार कहा था कि एक रचना लेकर आ रही हूँ बच्चों की। बच्चों, नाग पंचमी का त्यौहार नज़दीक है और नाग पंचमी में अखाड़ों में दंगल हुआ करता है, दो पहलवानों में कुश्ती हुआ करती है। तो नाग पंचमी का त्यौहार जंगल में भी मनाया जा रहा है और दो पहलवान हैं शेर। तो देखो किस तरह से दंगल हो रहा है, इस कविता के माध्यम से मैं आपको सुनाती हूँ। सुनो। थी नाग पंचमी जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। थी नाग पंचमी जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। फिर दोनों ने हुंकार भरी, नागों जैसी फुंकार भरी। दोनों की मूंछें फड़क उठी, दोनों की पूंछें फड़क उठी। फिर बजी तालियां जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। थी नाग पंचमी जंगल में, तालें ठोकी फिर लिपट पड़े। जमकर दोनों फिर झपट पड़े। फिर इसने उसको दे पटका, फिर पूंछ पकड़ उसने पटका। फिर बजे नगाड़े जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। मैं पहलवान तू है बच्चा, फिर पंजा मार दिया गच्चा। एक जबड़ा फाड़ झपटता था, आंखों में खून उतरता था। फिर मची खलबली जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। फिर जूझ पड़े गुत्थम गुत्था, हो रही खूब जुत्थम जुत्था। दोनों की छाती धड़क रही, बाजू में बिजली तड़क रही। अब क्या होगा रे जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। उठकर हाथी ने चिंघाड़ा, उठकर हाथी ने चिंघाड़ा। ना ये हारा ना वो हारा। उठकर हाथी ने चिंघाड़ा, ना ये हारा ना वो हारा। फिर गले मिले दोनों जमकर, दो हाथ मिले फिर हंस हंस कर। फिर बटी मिठाई जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। थी नाग पंचमी जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। फिर बटी मिठाई जंगल में, दो बबर शेर थे दंगल में। तो बच्चों, ये थी नाग पंचमी त्यौहार में दंगल और कुश्ती की कविता। आपको कैसी लगी बताना ज़रूर। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं एक मज़ेदार सी कविता के साथ।